उत्तर प्रदेश के लखनऊ पुलिस ने अपना सायरन बदलकर जागते रहो सायरन किया है। लखनऊ पुलिस बीते दिनों की याद दिलाने जा रही है। अभी तक आपने देर रात चौकीदार को लाठी डंडे के साथ जागते रहो बोलते हुए देखा और सुना होगा, लेकिन उत्तर प्रदेश में अब सड़क पर चौकीदार नहीं बल्कि पुलिस लोगों को जागते रहो कहती नजर आएगी। अब लखनऊ की 100 डायल की गाड़ियों में रात में जागते रहो का सायरन बजेगा। अभी पुलिस फिलहाल ट्रायल कर रही है, सफल होने पर इसे लागू करने की रणनीति बनाएगी। एक पुलिस अधिकारी ने बताया, ट्रायल के रूप में हजरतगंज सर्किल की सभी गाड़ियों पर जागते रहो के सायरन लग गए हैं। लखनऊ पुलिस ने पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इसे शुरू किया है और जागते रहो सायरन से पूरा क्षेत्र लोगों को जागरूक किया जा रहा है। यूपी पुलिस का मानना है कि नए सायरन की पहल से अपराध पर कुछ लगाम जरूर लगेगी।